देख चंपा, हम लोग शादी करके तुम्हारे गांव पहुंच गए। ये क्या जी, तुम्हारे गांव में तो बाढ़ आया है। तुम इतने गंदे कीचड़ वाले गांव में रहते हो। जाओ यार, मैं नहीं जाऊंगा तुम्हारे घर। इसमें मेरी जूतों पर कीचड़ लग जाएगा। अरे बाबू, तुम गुस्सा मत करो। देखो, मैं तुम्हारे लिए वाटरप्रूफ वाला रबर जूता खरीद के लाया हूँ। इसे तुम अपने जूते के ऊपर ही पहन सकते हो। इसके बाद तू कितने भी कीचड़ या गंदा वाले जगहों पर घूम लो, ये तुम्हारे जूतों पर एक चुटकी कीचड़ भी लगने नहीं देगा। अरे चंपा, तुमने तो सच कहा यार। इसको पहनकर तो मैं गंदा से भी गंदा वाले जगहों पर घूम लिया, लेकिन मेरे जूतों पर एक भी कीचड़ नहीं लगा। सच में ये तो बहुत कमाल की चीज है। दोस्तों, अगर आपको भी चाहिए तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में यस लिख देना।